अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूँ फ्रिज, वो स्क्वायर कंपनी का है। और स्क्वायर कंपनी का फ्रिज विद वाटर डिस्पेंसर है। फ्रिज की कैपेसिटी आप ये देख सकते हैं। और ये जो इसका वाटर कैपेसिटी लेवल है वो 2.5 लीटर्स आप इसमें पानी ठंडा ले सकते हैं। प्लस इसका जो फ्रीज़र है, फ्रीज़र आप देख लें, इसके अंदर 3-4 शेल्फ्स हैं फ्रीज़र की, और ये भी हमारे स्टोर पे अवेलेबल है। प्राइस एक है, मज़े आप दो ले सकते हैं। और इसमें एक और कलर भी आएगा हमारे पास जो अवेलेबल अभी नहीं है, तो वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो तक आ जाएगा, तो मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। थैंक यू।